आप क्यूब देख रहे हैं, ये एक बंदा इसे 5 सेकंड में मिला देता है, सिर्फ 5 सेकंड में मिलवाते हैं उससे। यार हमने आपके बारे में बहुत प्रचार सुना है, इस क्यूब को आप 5 सेकंड में मिला दोगे बिना देखे वो भी? जी भाई हो जाएगा 5 सेकंड में। मिला के दिखाओ। ये देखिए आपको क्यूब सोल्व हो गया। अरे वाह, देखा 5 सेकंड लगे सिर्फ। अब इसे हमको बताना है कैसे मिला है ये आपने। ट्रिक सीखनी है? हाँ ट्रिक सीखनी है। आपको भी सीखनी है तो यहाँ देखिए, पहले इसे मिक्स कर दो सारे को। भाई मैंने इस तरीके से करा था यो। इसमें हमारा स्क्रैम्बल क्यूब है, और अगर हमें इसे सोल्व करना है तो एक ट्रिक लगती है, और इस तरह की ट्रिक होती है वो। इसमें हम सिर्फ इसे 4 बार में सोल्व कर देते हैं, इस तरीके से लेयर बाई लेयर। और जैसे ये हमारे इस समय है तो इसको सिर्फ मात्र एक ही बार में सोल्व किया जा सकता है, इस तरीके से, और हमारे पूरा क्यूब सोल्व हो जाता है। बताइए आप कुछ सीखे गाइस या नहीं सीखे? और अगर आपको इस ट्रिक के बारे में जानना है तो चलिए मेरे संग। तो दोस्तों इस ट्रिक में होता ये है कि हमको सबसे पहले अपनी राइट साइड को एक बार ऊपर घुमाना है, और फिर अपर साइड को लेफ्ट साइड में घुमाना है, फिर बाद में राइट को हमें फिर से नीचे करना है। और यही ट्रिक हमको बार बार इस क्यूब में 4 बार करनी है। इस तरीके से आपको करते जाना है, इस तरीके से, और ये हमारा पूरी तरीके से स्क्रैम्बल हो जाता है। और बाद में आप अपने दोस्तों को इम्प्रेस भी कर सकते हो इस ट्रिक से। अब इसमें करना ये है कि हमको जिस तरीके से हमने इसको स्क्रैम्बल किया था उसके अपोजिट ही हमें एक ट्रिक लगानी है, और इस तरीके से पेयर बनाते जाना है। इस तरीके से बनानी है सारे पेयर, और 4 बार में सोल्व हो जाता है क्यूब इस ट्रिक से। एक बार फिर से बता दूँ मैं आपको ठीक तरीके से समझाकर। जैसे ये है स्क्रैम्बल इसमें, और हमें पकड़ना वहाँ पर जहाँ पर एक पेयर बननी हो और नीचे प्लस हो। इसके अलावा आपको कहीं पेयर नहीं मिलेगी, हर जगह अलग अलग तरीके के रंग मिलेंगे, सिर्फ यही मिलेगी एक पेयर। इसी तरीके से ऊपर करो, यहाँ पर रंग मिलाओ उसका और नीचे ले आओ। इस तरीके से ऊपर करा, रंग मिलाया, नीचे ले आए। इस तरीके से हमको पूरा क्यूब सोल्व कर लेना है। अगर दोस्तों आपको यह ट्रिक इस वीडियो में समझ में नहीं आई है तो मैंने लिंक अपनी इस डिस्क्रिप्शन में दे दिया है वीडियो की, वहाँ पर जाकर मेरी दूसरी वीडियो देख सकते हैं। धन्यवाद।